क्या आप परिंदे की तस्वीर देखकर उसके नाम गेस करते हैं? चलो इस पिक्चर को देखो और बताओ उस परिंदे का क्या नाम है। उस परिंदे का नाम है क्रो। चलो अब इस पिक्चर को देखो। उस परिंदे का नाम है कीवी है। चलो अब इस पिक्चर को देखो और बताओ उस परिंदे का क्या नाम है, जिसे मालूम सिर्फ